आयशी तरीक। मेरा नाम मनबीर सिंह। आजी तरीक है 16 जुलाई 1916। चौरासी विच तुसी किन्ने साल दा सी? मैं 28 साल दा सी उस वेले। उस समय तुहाडा ऑक्यूपेशन की सी? मैं उस वेले रेसिडेंसी ट्रेनिंग वास्ते कैंडिडेट सी, अजे लभ रहा सी यंगस्टाउन ओहायो विच। ते जून 84 विच तुसी उत्थे ही सी? हाँ जी, जून 84 विच मैं यंगस्टाउन ओहायो विच सी। फॉर्चुनेटली उस कोई साल मेरा व्यक्तिगत कारज भी होया सी। ते किदां ते कद तुहानूं पता लग्या कि दरबार साहिब ते हमला होया? जून विच ही जदों अटैक होया सी पता लग गया सी। किदां पता लग्या सी? पता लग्या सी क्योंकि असीं सारा दिन टीवी देखते रहते सी, ते न्यूज़पेपर पढ़ते रहते सी, टेलीफोन ते गल करते रहते सी। सानूं पता लग्या सी कि वाकई सच्ची मुची अटैक हो गया दरबार साहिब ते। ते की तुसीं न्यूज़पेपर टेलीविजन टेलीफोन ते की सुनिया? BBC दी खबरां जिहड़ियां आउंदियां सी उह बड़ी करैक्ट होंदियां सी, एकदम पता लग जांदा सी। ते पता लग्या सी कि पंजाब नूं इंडियन आर्मी ने सील करके क्लोज करता हैगा, कोई अंदर नहीं जा सकता, कोई बाहर नहीं आ सकता, कोई ट्रेन नहीं जा सकती, कोई प्लेन नहीं जा सकता, कोई बस नहीं जा सकती है। आर्मी ने पूरा घेरा पा लिया सी 3-4 दिन पहला, और उस तो बाद उन्होंने अटैक करता सी। ते तुहाडे ओपिनियन विच आर्मी ने दरबार साहिब ते क्यों अटैक किया? आर्मी ने अटैक दरबार साहिब ते इस करके किया सी क्योंकि उस वेले दे जिहड़े प्राइम मिनिस्टर सी मैडम इंदिरा गांधी, उन्होंने ये प्रोग्राम बनाया सी और काफ़ी पहला का बनाया हुआ सी, तो इस करके उन्होंने एक बनी हुई योजना का पालन करदिया होया उन्होंने दरबार साहब से अटैक किया। हुण उन्होंने अटैक क्यों किया सी उहदे नाल ही सवाल आ जाता। उन्होंने इस करके अटैक किया सी क्योंकि इंदिरा गांधी बड़ी जिद्दी इंसान सी, डिक्टेटर टाइप सी, उसने उस तो पहला इमरजेंसी भी लाई सी पूरे कंट्री विच। ते उहदा परसनली संत जरनैल सिंह जी खालसा पिंडन वाले नाल परसनल वैर सी उहदा, क्योंकि वह जो भी संत जी कहिंदे सी उह सीधा सीधा उहनूं कहिंदे सी, बीबी तू आ के गल कर, असीं तेरे कोल क्यों जावांगे। ते वह आनंदपुर दे मते नूं लैके जिहड़ा अकाली गौरमेंट ने अपना बनाया सी प्रोग्राम कि जब तक मता पूरा नहीं होएगा तब तक असीं पिछे नहीं हटांगे, और पिछे वह हट भी जांदे सी ते ਪਿੰਡਨ ਵਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਸੰਤ ਜੀ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਟਣ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ ਸੀ, ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਤੁਸੀਂ ਅਰਦਾਸ ਕਰ ਲਈ ਆ ਕਿ ਅਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਮਤੇ ਦੀ ਪਾਲਣਾ ਕਰਨੀ ਹੈ ਅਤੇ ਪਿੱਛੇ ਨਹੀਂ ਹਟ ਸਕਦੇ ਤੁਸੀਂ। ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਉਹਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਕਿ ਇਕੱਲਮ ਇਕੱਲਾ ਬੰਦਾ ਹੈਗਾ ਜਾਂ ਸੰਸਥਾ ਹੈਗੀ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਸਾਰੇ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਭੜਕਾ ਕੇ ਰੱਖ ਰਹੀ ਹੈ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਡੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਮੰਨੀ ਹੈ ਅਤੇ ਮੇਰੀ ਰਿਸਪੈਕਟ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਆ, ਮੈਂ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਹਾਂ। ਉਸਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਜਿਹੜਾ ਉਸ ਵੇਲੇ ਰਸ਼ੀਆ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਦੇ ਬੜੇ ਕਲੋਜ਼ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਸੀ, ਰਸ਼ੀਆ ਜਿਹੜਾ ਧਰਮ ਵਿੱਚ ਬਿਲੀਵ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਅਤੇ ਰਸ਼ੀਆ ਨੇ ਵੀ ਉਹਨੂੰ ਪ੍ਰਮੋਟ ਕੀਤਾ ਇੰਦਰਾ ਗਾਂਧੀ ਨੂੰ ਕਿ ਤੂੰ ਅਟੈਕ ਕਰ ਦੇ ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਧਰਮ ਦਾ ਬੋਲਬਾਲਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ। ਸੰਤ ਜਰਨੈਲ ਸਿੰਘ ਜੀ ਖਾਲਸਾ ਨਾਲ ਉਹਦੀ ਪਰਸਨਲ ਸੀ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨੂੰ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਇਹ ਮੇਰੀ ਈਗੋ ਨੂੰ ਹਰਟ ਕਰਦੇ ਆ ਘੜੀ ਘੜੀ। ਅਤੇ ਸਿੱਖ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਾਬੂ ਕਰਨਾ ਪਏਗਾ, ਉਹਨੂੰ ਸਿੱਖਾਂ ਨਾਲ ਵੈਰ ਸੀ ਇੰਦਰਾ ਗਾਂਧੀ ਨੂੰ, ਅਤੇ ਉਸਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਉਹਨੂੰ ਆਪਣਾ ਭਵਿੱਖ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ ਸੀ ਕਿਉਂਕਿ ਪੋਲੀਟੀਕਲੀ ਉਸਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਅਗਰ ਅਟੈਕ ਕਰਾਂਗੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਡਿਸਟਰੋਏ ਕਰਾਂਗੀ ਤਾਂ ਮੈਜੋਰਟੀ ਵੋਟ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲਣਗੇ ਅਤੇ ਮੈਂ ਅਗਲਾ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਜਿੱਤ ਜਾਵਾਂਗੀ। ਸੋ ਆਪਣੇ ਪਰਸਨਲ ਜਿੱਦ ਆਪਣੀ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਕਰੀਅਰ ਵਾਸਤੇ ਔਰ ਰਸ਼ੀਆ ਦੇ ਸਪੋਰਟ ਕਰਕੇ ਉਸਨੇ ਅਟੈਕ ਕੀਤਾ। ਤੁਸੀਂ ਬੋਲਿਆ ਸੀ ਕਿ ਇਹ ਪਹਿਲੇ ਤੋਂ ਪਲਾਨ ਸੀ, ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਉਂ ਲੱਗਦਾ ਹੈ? ਕਿਉਂਕਿ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਇਤਿਹਾਸ ਦੇ ਪੰਨੇ ਕੁਰੇਟ ਕੇ ਦੇਖੋ ਤਾਂ ਸਾਰਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈਗਾ, ਮਤਲਬ ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਕਾਮਨ ਸੈਂਸ ਹੀ ਤੁਹਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦੇਗਾ ਕਿ ਇਹ ਸਾਰਾ ਵੈਲ ਪਲਾਨ ਵੈਲ ਔਰਗਨਾਈਜ਼ ਸੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਕਿਤਨੇ ਮਹੀਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਫੋਰੈਸਟ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਸਾਊਥ ਵਿੱਚ ਅਟੈਕ ਕਰਨ ਦੀ ਪਲਾਨਿੰਗ ਬਣਾਈ ਸੀ, ਨਕਸ਼ਾ ਬਣਾਇਆ ਸੀ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦਾ, ਉਹਦੀ ਰਿਹਰਸਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਆਰਮੀ ਨੇ, ਸੁੰਦਰ ਜੀ ਉਸ ਵੇਲੇ ਆਰਮੀ ਦੇ ਚੀਫ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿ ਕੇ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਟੈਕ ਕਰਨਾ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਾਣਾ, ਇਹ ਪਹਿਲਾਂ ਤੋਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਬਣਾਇਆ ਹੋਇਆ ਸੀ। ਅਚਾਨਕ ਨਵੰਬਰ ਦੇ ਮਹੀਨੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹੜਾ ਘਰ ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਹੈ, ਕਿਹੜੀ ਦੁਕਾਨ ਸਿੱਖਾਂ ਦੀ ਹੈ, ਤੇਲ ਇਤਨਾ ਸਾਰਾ ਕਿੱਥੋਂ ਆ ਗਿਆ, ਕੇਰੋਸਿਨ ਕਿੱਥੋਂ ਆ ਗਿਆ, ਹਥਿਆਰ ਕਿੱਥੋਂ ਆ ਗਏ, ਆਇਰਨ ਰੋਡਸ ਕਿਤਨੀ ਸਾਰੀਆਂ ਕਿੱਥੋਂ ਆ ਗਈਆਂ, ਉਹ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੋਂ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਪਲਾਨ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ ਕਿ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਾਰਨਾ ਹੈ।
ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਅਟੈਕ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਰਿਐਕਸ਼ਨ ਸੀ? ਬਹੁਤ ਦੁੱਖ ਹੋਇਆ, ਬਹੁਤ ਦੁੱਖ ਹੋਇਆ। ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਸੀ, ਅਟਲ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਸੀ ਕਿ ਗੁਰੂ ਦੇ ਘਰ ਕੋਈ ਅਟੈਕ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਪੱਕਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਸੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ ਕਦੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋਇਆ ਨਹੀਂ। ਇਤਿਹਾਸ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਸੀ ਕਿ ਅਹਿਮਦ ਸ਼ਾਹ ਅਬਦਾਲੀ ਨੇ ਕੀਤਾ ਜਾਂ ਮੱਸੇ ਰੰਗੜ ਨੇ ਬੇਅਦਬੀ ਕੀਤੀ ਸੀ ਅਤੇ ਸਿੱਖਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਬਦਲਾ ਲਿਆ ਸੀ, ਪਰ ਆਪਣੀ ਜੀਵਨ ਕਾਲ ਵਿੱਚ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਦੀ ਹੋਇਆ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਿ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ 'ਤੇ ਕੋਈ ਅਟੈਕ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈਗਾ। ਈਵਨ ਜਦੋਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਜਦੋਂ 2 ਵਾਰੀ ਜੰਗ ਹੋਈ ਆ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵੀ ਆਰਮੀ ਨੇ ਕਦੀ ਹਿੰਮਤ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਕਿ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ 'ਤੇ ਬੰਬ ਸੁੱਟਤਾ ਜਾਵੇ। ਇਤਨੀ ਹਿੰਮਤ ਕਿਸੇ ਨੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਕਿਸੇ ਵੀ ਧਾਰਮਿਕ ਸਥਾਨ 'ਤੇ ਕੋਈ ਅਟੈਕ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਭਾਵੇਂ ਦੁਸ਼ਮਣੀ ਹੋਵੇ ਤਦ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਹੈਗਾ। ਸੋ ਜਦੋਂ ਇਹ ਹੋ ਗਿਆ ਤਾਂ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਉਹ ਆਉਂਦਾ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਸ਼ੌਕ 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 ਦੀ ਅਵਸਥਾ ਆ ਗਈ ਸੀ ਕਿ ਵੀ ਇਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋ ਗਿਆ, ਇਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕਿ ਆਪਣੇ ਹੀ ਦੇਸ਼ ਦੀ, ਆਪਣੇ ਹੀ ਮੁਲਕ ਦੀ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਸਾਡੇ ਹੀ ਧਾਰਮਿਕ ਸਥਾਨ 'ਤੇ ਅਟੈਕ ਕਰ ਸਕਦੀ, ਇਹ ਪੋਸੀਬਲ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ? ਬਹੁਤ ਅਚੰਭਾ ਹੋਇਆ। ਜੇ ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਰਹਿੰਦੇ ਸੀ ਉੱਥੇ ਅਟੈਕ ਦੇ ਬਾਰੇ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਅਤੇ ਲੋਕਲ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਕੀ ਰਿਐਕਸ਼ਨ ਸੀ? ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਕੀਤਾ ਕਿ ਕਿਹਦਾ ਕੀ ਓਪੀਨੀਅਨ ਸੀ? ਲੋਕਲ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਰਿਐਕਸ਼ਨ 2 ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਸੀ, ਰਿਐਕਸ਼ਨ ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਕਿ ਗੈਰ ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ। ਜਿਹੜੇ ਗੋਰੇ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਪੂਰੀ ਗੱਲ ਦਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਖਾਸ ਰਿਐਕਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਇਟ ਵਾਜ਼ ਜਸਟ ਅ ਨਿਊਜ਼ ਕਿ ਵੀ ਅਟੈਕ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈਗਾ ਗੋਲਡਨ ਟੈਂਪਲ 'ਤੇ। ਪਰ ਜਿਹੜੇ ਨੌਨ ਸਿੱਖ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਅਟੈਕ ਦੇ ਬਾਰੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸੀ ਕਿ ਵੀ ਚੰਗਾ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈਗਾ, ਅਟੈਕ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਮਿਸਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਕਾਫੀ ਪੁਰਾਣੀ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਸੀ ਕਿ ਅਟੈਕ ਕਰਨਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਸੀ, ਜ਼ਰੂਰੀ ਸੀ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਕੀਤਾ ਹੈਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਫ਼ਰਤ ਜਿਹੜੀ ਨਾ ਪਹਿਲੇ ਫੈਲਾ ਦਿੱਤੀ ਸੀ ਕਿ ਉੱਥੇ ਗਲਤ ਕੰਮ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ, ਅਟੈਕ ਕਰਨਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਬਣਾ ਲਿਆ ਸੀ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਪੋਰਟ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ। ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਰਿਐਕਸ਼ਨ ਤਾਂ ਸੀ ਕਿ ਚਲੋ ਚੰਗਾ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈਗਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਚਲੋ ਜਿਹੜਾ ਆਤੰਕਵਾਦ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਟੈਰਰਿਸਟ ਗਰੁੱਪ ਹੈਗੇ ਉਹ ਫਲੱਸ਼ ਆਊਟ ਹੋ ਜਾਣਗੇ। ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਰਿਐਕਸ਼ਨ ਸੀ ਉਹ ਕੁਆਇਟ ਆਪੋਜ਼ਿਟ ਸੀ, ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਉਹ ਸ਼ੌਕ ਵਾਲਾ ਸੀ, ਸੈਡਨੈਸ, ਸ਼ੌਕ, ਡਿਸਅਪਾਇੰਟਮੈਂਟ, ਡਿਪਰੈਸ਼ਨ, ਇਹ ਵਾਲਾ ਰਿਐਕਸ਼ਨ ਸੀ। ਜੇ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਖੁੱਲ੍ਹ ਗਿਆ ਸੀ ਜਨਰਲ ਪਬਲਿਕ ਲੈ, ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਫਿਰ ਉੱਥੇ ਗਏ ਸੀ ਵੇਖਣ? ਨਹੀਂ, ਆਪ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕੇ, ਪਰ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਗਏ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਲੇਜਾ ਥਾਂ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦਾ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਉਹਦੇ ਫੋਟੋ ਪਿਕਚਰ ਸਾਰੇ ਜੋ ਕਿ ਇਕਦਮ ਹੀ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਗਏ ਸੀ ਕਿ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਰੋਵਰ ਸੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬਲੱਡ ਕਰਕੇ ਉਹਦਾ ਰੰਗ ਲਾਲ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ, ਅਤੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪੋਸਟਮਾਰਟਮ ਵਾਸਤੇ ਬੋਡੀਆਂ ਗਈਆਂ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹੱਥ ਪਿੱਛੇ ਬੰਨ੍ਹੇ ਹੋਏ ਸੀ, ਅਤੇ ਕਈ ਬੋਡੀਆਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੀ ਜਿਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਅਜੇ ਜਾਨ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਟਰੱਕ ਵਿੱਚ ਲੱਦ ਲੱਦ ਕੇ ਉੱਥੇ ਹਸਪਤਾਲ 'ਚ ਲੈ ਗਏ। ਹਸਪਤਾਲ ਦੇ ਡਾਕਟਰ ਸੀ ਕਹਿੰਦੇ ਤੇ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੈਗਾ ਬੰਦਾ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਾਨਵਰਾਂ ਹਾਰ ਬੋਡੀਆਂ ਕੱਢ ਕੱਢ ਕੇ ਟਰੱਕ ਵਿੱਚ ਪਾ ਪਾ ਕੇ ਅਤੇ ਹਸਪਤਾਲ ਵਿੱਚ ਭੇਜ ਦਿੱਤੀਆਂ ਵਿਦਾਊਟ ਈਵਨ ਸੀਇੰਗ ਕਿ ਉਹ ਬੰਦਾ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮਰਾ ਹੈ। ਕਿੰਨਾ ਇਸ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਸਬੂਤ ਕੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਕੋਈ ਵਾਰ ਵਿੱਚ ਵੀ ਅਗਰ ਹੱਥ ਉਹਦਾ ਪਿੱਛੇ ਬੰਨੀ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਜਾਂ ਖੜ੍ਹਾ ਕਰ ਦਿੰਦਾ, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਸਰੈਂਡਰ ਹੋ ਗਿਆ, ਉਹਨੂੰ ਮਾਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਸੋ ਹੱਥ ਪਿੱਛੇ ਬੰਨ੍ਹੇ ਹੋਏ ਆ ਔਰ ਤਦ ਵੀ ਡੈਡ ਬਾਡੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਸਾਫ਼ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹੱਥ ਪਿੱਛੇ ਬੰਨ੍ਹ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਵੱਡੀ ਰਾਈਫਲ ਹੁੰਦੀ ਉਹਦੇ ਉਹਦੇ ਬਟ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨੀਂਹ ਨੂੰ ਤੋੜਿਆ ਗਿਆ, ਨੀਂਹ ਟੁੱਟੇ ਹੋਏ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ, ਔਰ ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ੂਟ ਕਰਤਾ ਗਿਆ। ਇਹ ਇਤਨਾ ਘਨੌਣਾ ਘਨੌਣਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ, ਇਤਨਾ ਅੱਤਿਆਚਾਰ ਜਾਂ ਜ਼ੁਲਮ ਜਿਹੜਾ ਇਤਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਨਫ਼ਰਤ ਨਾਲ ਭਰੇ ਹੋਏ ਸੀ ਆਰਮੀ ਵਾਲੇ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਨਵੰਬਰ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਹਾਂਜੀ, ਜਦ ਇੰਦਰਾ ਗਾਂਧੀ ਦੇ ਅਸੈਸੀਨੇਸ਼ਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਦਿੱਲੀ ਵਿੱਚ ਅਤੇ ਪਾਰ ਜਗ੍ਹਾ ਮਾਰਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਉਸ ਸਮੇਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਥੇ ਸੀ? ਹਾਂਜੀ, ਅਗੇਨ ਜਦੋਂ 30 ਅਕਤੂਬਰ ਦਾ ਦਿਨ ਸੀ ਜਦੋਂ ਇੰਦਰਾ ਗਾਂਧੀ ਨੂੰ ਅਸੈਸੀਨੇਟ ਕਰਤਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੋਡੀ ਗਾਰਡ ਨੇ, ਅਤੇ ਉਸ ਵੇਲੇ ਵੀ ਮੈਂ ਯੰਗਸਟਾਊਨ ਓਹਾਇਓ ਵਿੱਚ ਹੀ ਸੀ, ਸੇਮ ਈਅਰ, ਕੁਝ ਮਹੀਨੇ ਬਾਅਦ ਦੀ ਗੱਲ ਸੀ। ਅਤੇ ਉਸ ਵੇਲੇ ਵੀ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਅਟੈਕ ਹੋ ਗਿਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਤਾਂ ਫਰੰਟ ਲਾਈਨ ਨਿਊਜ਼ ਸੀ, TV 'ਤੇ ਅਤੇ ਨਿਊਜ਼ ਪੇਪਰ 'ਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਖਬਰ ਸੀ। ਜਿੱਦਾਂ ਜੰਗਲ ਵਿੱਚ ਅੱਗ ਲੱਗ ਜਾਂਦੀ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਖਬਰ ਫੈਲੀ ਹੋਈ ਸੀ ਕਿ ਵੀ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਅਸੈਸੀਨੇਟ ਕਰਤਾ ਗਿਆ। ਜੋ ਅਖਬਾਰਾਂ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਖਬਰ ਆ ਰਹੀ ਸੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਵੀ ਦੱਸ ਰਹੇ ਸੀ ਕਿ ਜੋ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਮਾਰਿਆ ਉਹ ਸਿੱਖ ਸੀ?
हाँ जी हाँ जी हाँ जी, ये साफ साफ लिखा हुआ है कि सिख बॉडी गार्ड। एक्चुअली बॉडी गार्ड वर्ड तो कहीं यूज ही नहीं होया, सिख बॉडी गार्ड इस चीज़ को हाईलाइट किया गया हर जगह, सिख बॉडी गार्ड ने मार दिता जी। और उस तो बाद जो 4 दिन तक 5 दिन तक सिखां नाल जो जुल्म ज्यादती दोबारा हुई पूरे कंट्री विच, उसकी वजह भी यही है क्योंकि इस गल नूं बहुत प्रमोट किया गया कि भाई सिखां ने बॉडी गार्ड ने प्राइम मिनिस्टर नूं किल करता है, तो सिखां नूं गद्दार दे तौर पर ओपनली खुलेआम किया गया, एक नारा बुलंद किया गया रिपीटेडली दूरदर्शन टीवी के उपर, जब तक सूरज चांद रहेगा इंदिरा तेरा नाम रहेगा, तो ये नाल ही के खून का बदला खून से लेंगे, खून का बदला खून से लेंगे, ये नारा कड़ी कड़ी रिपीटेडली सारा दिन टीवी पर दिखाया गया, जिस नाल कि लोगों को भड़काया गया कि सिखां नूं मारो। जबकि हुण असीं जिसनों सत्कार नाल देखते हैं कि अमिताभ बच्चन जड़े के बॉलीवुड के हीरो है, उन्होंने एयरपोर्ट के उपर ही दिल्ली एयरपोर्ट के उपर ही सिख पुलिस वाले ने चाटा मारता सारे के सामने, और उन्होंने आप ये अक्खर बोलिया है ओपनली पब्लिकली कि तुसी इत्थे क्यों बैठे हो, जो तुहाडी माँ मर गई है कुछ जाके करो, और उन्हें दूरदर्शन से भी कहा कि खून का बदला खून से लेंगे, और इस तरह के भड़काऊ अक्खर उसने यूज किए, और पब्लिक जी है वो अमिताभ बच्चन को हीरो समझती सी, उन्होंने वास्ते बड़ा पॉपुलर आईकॉन सी, तो जो उसके मूँह इस तरह की गल्ला सुनिया तो पब्लिक होर भड़की सारी, तो वो करके भी बहुत ज़्यादा किलिंग हुई है, क्योंकि इस तरह लग्या कि पूरी पब्लिक ही पूरी कंट्री ही सिखां के खिलाफ हो गई है, नफरत तो फैलाई हुई सी ऑलरेडी, टीवी ने भी न्यूज़ ने भी लोगों ने भी इंदिरा गांधी ने माहौल बनाया हुआ सी सिखां के खिलाफ नफरत का, सिखां के खिलाफ दसिया जा रहा सी काफ़ी पहला तो कि खालिस्तान मंग रहे अतिवादी है, ये देश के दुश्मन है, ये देश का बंटवारा चाहते हैं, ये हिंदुओं को मारन की गल करते हैं, जबकि वो सही नहीं सी न्यूज़, इस तरह की गल्ला फैला फैला के पूरे कंट्री विच नफरत भर दी थी सिखां के खिलाफ। जे तुहानू सारा सुनाई दे रहा सी न्यूज़पेपर विच रेडियो ते कि सिखां नू मारदे पए ने, तुहाडा की रिएक्शन सी? गुस्सा गुस्सा ते दुख हो रहा सी, क्योंकि इस गल का बड़ा अफसोस हो रहा सी कि अपने पंथ दे नाल अपने अपनी कौम के नाल इतने जुल्म क्यों हो रहे हैं, क्योंकि जिस पंथ ने जिस खालसा पंथ ने देश को आज़ाद कराया काले पानी की सज़ा भुगती है, सारे कंट्री नो पूरे देश नो अनाज पैदा कर करके खिलाया है, देश की राखी की है, नेहरू ने तो सिख रेजीमेंट नो भेज दिता जो चाइना नाल वार होया सी 1962 में, सारी सिख रेजीमेंट जी पूरी की पूरी क्योंकि बर्फा से लड़न की किसी की प्रैक्टिस नहीं थी, सारी सारी उस वेले मारी गई थी क्योंकि उन्होंने पता नहीं थी, तो इतना सारा जिसने कंट्री वास्ते किया हो जड़े आज़ाद हिंद फौज जी सी देश की आज़ादी वास्ते सारे वे सिख से, जोड़ा जलियांवाला बाग से 1100 या 1300 कितने बंदे जोड़े शहीद हुए हैं वह 90% सिख से, जड़ा कोमागाटा मारू जड़ा जहाज गया सी इतों की जिसनों की अपने इन्होंने जुल्म करके मारता सी उदे विच भी सारे सिख सी, तो सारी कुरबानी तो सिखा दी शहादत तो सिखा दी, तो उस तो बाद वही कंट्री जिसनों आज़ाद कराया वही गुरु तेग बहादुर जिन्ह ने हिंद की चादर चादर बन के हिंदू धर्म की राखी की, उही हिंदू साढ़े गुरु घर की बेदबी कर रहे थे, 40 गुरुद्वारों के उपर इको टाइम अटैक किया गया पंजाब में, कितने ही गुरुद्वारों में गुरु ग्रंथ साहब की बेदबी की गई, भीड़ साड़ी गई जलाई गई, तो वह सारा देख के एक मन उबल पैंदा सी, बहुत दुख होंदा सी कि जिसनों असी अपनी कंट्री कहते हैं हुण तो शर्म आती है उसको अपनी कंट्री कहते हैं, जिसनों तुसी सीचिया है वड्डा किया है अपनी जाना दीतिया ने उही तुहाडे ते अटैक कर रहे हैं, बहुत शर्म की गल है, बहुत शर्म की गल है, उसनों अपना वतन कहते हैं या अपना देश कहद्या भी शर्म आती है। तुहाडे फैमिली विचों या कोई फ्रेंड्स विचों कोई टारगेट बनिया सी नवंबर दे वायलेंस का? हाँ जी, साड़ी भूआ जी का बेटा, उन्होंने रिश्तेदार, ये लोग सारे ट्रेन ते कट्ठे होके सारा परिवार
अक्टूबर के अखीरले महीने 1984 में दरबार साहब दर्शन करने वास्ते गए। जो दर्शन करने वास्ते गए उस वेले अजे इंदिरा गांधी का असैसीनेशन नहीं होया सी। जो उतो की वापस आ रहे थे ट्रेन च बैठ गए थे तब पता लग्या कि असैसीनेशन हो गया। उन्हां दी ट्रेन नूं रोक के उहदे विचों जितने मेल मैंबर सी उन्हां नूं बाहर कढ के ते उन्होंने उत्थे अगजी बाली हुई सी स्टेशन के उपर रेलवे स्टेशन के उपर उहदे विच उन्होंने फड़ फड़ के उहदे अंदर उन्होंने सुट दिता और उन्होंने जीवंदा साड़ दिता बुआ जी के लड़के नूं और उहदे सालिया नूं। और इस तरह ये तो चलो साड़ी पर्सनल रिश्तेदारी विच होया फस्ट कजन बुआ जी का लड़का मतलब मेरा फस्ट कजन सी। पर इस तरह के कई सिखा नाल होया हैगा कि सिस्टमेकली प्लेन विचों ट्रेन विचों बसां विचों कढ के ते उन्होंने जाल जला दिता गया। टायर उन्होंने गले विच पा दिते गए अग लगा दी गई। पर्टिकुलरली मेल मैंबरस कोई ट्रक है जिसके उपर लिखा है सतनाम एक ओंकार वाहगुरु यदा मतलब सिख का ट्रक है तो उन्होंने साड़ता। कोई बिजनेस है जिसके उपर कोई लगता है कि खंडा बनया होया उन्होंने साड़ दिता। सो नफरत इतनी ज़्यादा फैली हुई सी प्लान इतना तगड़ा बनया होया सी कि सारे सप्लाई उन्होंने कोल सी जिहड़े सिख पुलिस ऑफिसर सी उन्होंने घर भेजता छुट्टी थे कि तुसी ड्यूटी नहीं कर सकते। जिहड़े लोगों के नाल हो रहा सी पुलिस उत्ते खड़े होकर देख रही थी कुछ भी इंटरफेयर नहीं कर रही थी। जिहड़े लोगों ने जाके पुलिस विच रिपोर्ट कराने की कोशिश की फस्ट इंसीडेंट रिपोर्ट FIR दर्ज कराने की कोशिश की उन्होंने FIR दर्ज ही नहीं हुई लई नहीं। सो यह पूरा वैल प्लान ऑर्गेनाइज सिस्टमिक गौरमेंट स्पॉन्सर किलिंग सी जिहड़ी कि 3 to 5 days तक चलती रही नवंबर के पहले हफ्ते 1984। तो सारे वायलेंस कौन कराता पाया सी? यह सारे वायलेंस जोड़े आ ये बड़े हाई लेवल तो हुए आ इंदिरा गांधी कांग्रेस की गौरमेंट उहदे जाने तो बाद उहदा पुत्र ते ये पूरा उहदे आस पास का जोड़ा गौरमेंट के आस पास क्योंकि चलाते तो गौरमेंट ही बंदे सी इंदिरा गांधी उहदा लड़का राजीव गांधी ते उहदी नौ सोनिया गांधी ते उहदे आस पास जिहड़े उहदे अमचे चमचे जिहड़ी गौरमेंट चलाते सी उहनां सारा दा प्लान सी ते कि भई खून का बदला खून से लेंगे ते करके उन्होंने कहा कि मारो लूटो और कोई किसी न कुछ सजा नहीं होगी क्योंकि उन्होंने नफरत इतनी ज़्यादा और बदले की भावना इतनी ज़्यादा सी ते इस करके वो उन्होंने परिवार वालों सारा कुछ होया। तुसी ए जो 84 विच सारा होया एदे बारे किसी नाल गल कीती है? हाँ जी इस बारे जदों भी कोई विचार होंदे है तो गल की जाती है जदों भी ये टॉपिक शुरू हो जाता जिदा अज तुसी शुरू किया है तो अपने विचार खुल के दिते जाते हैं। जो सच है वो तो सच है सच बोलन तो डरना नहीं चाहिए सच बोलन तो छुपना नहीं चाहिए है ना संगना नहीं चाहिए सच हमेशा बोलना चाहिए है ये तो इतिहास है ये तो ये पन्ने जोड़े आ सदा ही अंकित हो जाएंगे जिस तो आने वाली जनरेशन पढ़ के तो पता लगेगा उन्होंने कि साढ़े पंथ नाल की होया सी। 1947 का तो असी सुनिया सी पर 1984 का असी महसूस भी किया है और बड़ी नज़दीक नाल महसूस किया है तो सानू हमेशा इस बारे विचार करनी चाहिए है भुलना नहीं चाहिए ये साड़ा इतिहास है इनू भुलाना अपने आप तो भुलाने के बराबर है इस तो डरना अपने आप तो सिख हलवाने तो भी संकेच अपना संकोच करने वाली गल हो जाएगी। सो ना तो सिख ने डरना चाहिए तो ना सिख ने इन छुपाना चाहिए है सच सच बोलना चाहिए और खुल के बोलना चाहिए। कई लोग कहें कि इतिहास है पुरानी गल है भुल जाओ शर्म आती इस तरह बोलने की भुलोगे किस तरह अज तक तुम कहोगे दरबार साहब न भुल जाओ कल न कहोगे अपने गुरु साहब न भुल जाओ परसों कहोगे मस्सा रंगड़ तो या अहमद शाह अब्दाली ने जो भी किया भुल जाओ असी अपने इतिहास को जुलम करने वाले नूं भी नहीं भुलना तो जिहड़े सिखां ने शहादत दे के अपनी कुरबानियां कीतियां सुखा सिंह मेहताब सिंह भी असी नहीं भुलना। सो अज के भी शहीदों को नहीं भुलना पुराने शहीदों को भी नहीं भुलना इतिहास जड़ा है वह सानू हमेशा एक सोच देता है ताकत देता है शक्ति देता है कि असी कितों चले सी कितने खड़े हाँ और कितने अगे जाना है। इतिहास साड़ी बुनियाद है इतिहास साडे धर्म की आन बान ते शान है उसको सदा ही याद रखना चाहिए उन्होंने भुलना नहीं चाहिए। पर्टिकुलरली 1984 में भुलन की तो कोई गल ही नहीं है क्योंकि इन भुलन वास्ते तो कुछ किया ही नहीं गया है कोई गवर्नमेंट वालों माफ़ी मांग ली हो सज़ा दे दी गई हो रीहैबिलिटेट कराता गया हो सारा
क्या हो गया भी बहुत बड़ी गलती हो गई है ना, उस पर हूँ तक पर्दे पाए गए हैं। जिन्होंने जुल्म किए थे उन्होंने कोई सजा नहीं दी थी, बल्कि उन्होंने प्रमोट किया गया। फिर किस तरह भुलन की गल आ गई, क्लोजिंग तो हो ही नहीं है। 84 में जो होया है ऐसे करके तुम्हारे विचार बदले या तुम्हारी जिंदगी में की चेंजेस आए? जिंदगी में चेंजेस आई 84 करके आ। 1984 एक टर्निंग पॉइंट है। मेरी उम्र उस वेल 28 साल सी। 1984 ने मैनु मोटिवेट किया कि एक सामने खड़ा बंदा तुहाडे धर्म नु नष्ट कर रहा, डिस्ट्रॉय कर रहा, तुहाडा की फर्ज बनता है? तुहाडा फर्ज यह बनता है जो इतिहास सानू दसदा है ना, एक मुए तो क्या हुआ जीवत कई हज़ार। असी उस तो बाद ही अगस्त के महीने अमृत छकिया, परिपक्वता प्राप्त की अपने धर्म की कि तुम सानू डिस्ट्रॉय कर दो, असी होर खड़े हो जावे और उच्चे खड़े होवे और मल्टीप्लाय होवे। सिख ब्रदरहुड की भावना पैदा हुई, सिख ने सिख की मदद करनी चाहिए है, सिख ने अपने धर्म से चलना चाहिए है। जिस देश को तुम अपना कह कह के प्यार करते हूँ संकोच होता है, उसको अपना कहने में शर्म आती है। एक इस तरह लगता है जिस तरह कि एक अलगाव की भावना पैदा हो गई है। अलगाव की भावना इस हरकत नाल हुई है कि ना कि जुल्म भी किया गया और उस तो बाद जिहड़े करन वाले जालम से उन्होंने प्रमोट भी किया गया। इस करके अपने मन में दुख होता है, अफसोस होता है कि इस तरह क्यों होया, बड़ा अनफॉर्चुनेट होया जो कुछ होया, और असी उन्हें भुल नहीं सकते। साडा मन जिहड़ा हैगा वो जदों उसनों याद करीदा है हमेशा ही दुख नाल रोष नाल जाग पैंदा है। सो तब्दीली आई है और ये बड़ी वड्डी तब्दीली आई है कि अपने धर्म के प्रति परिपक्वता ते अपने वतन के प्रति अलगाव की भावना पैदा हुई है। अगर उस वेले गवर्नमेंट आनंदपुर साहब का मता पूरा कर देंदी गल अगे नहीं बढ़नी सी, पर होया है कि वो आफ्टर इतने साल तक शांति नाल नॉन वायलेंस तरीके नाल एजुटेशन करन तो बाद रिजल्ट कुछ भी नहीं निकले। जो रिजल्ट नहीं निकलिया तो जी यंग जनरेशन सी सिखा की उन्हों का सबर जरा टुट गया, तो इस करके थोड़ा जा फ्रस्ट्रेट भी हो गए। उधर जी प्राइम मिनिस्टर से बड़ी जिद्दी सुभाव की सी, डिकटेटर टाइप से वह सुभाव, जिदा कि मैं दसिया कि वो जोड़े पुराने भी जोड़े काम से जहाँ इमरजेंसी ला दी उन्हें नाले, वो शू तो आए थे कि भाई जोड़ा भी मेरे नेड़े तेड़े आएगा मैं हटा देवगी, ता ही तो कंटीन्यूअसली प्राइम मिनिस्टर बनी रह सकी। नाले रशिया का सपोर्ट से उन्होंने, हूँ पता लगे मार्गरेट थैचर भी वह सपोर्ट कर रही थी, तो उन्होंने यह अपना पोलीटिकल एजेंडा कि अगली प्राइम मिनिस्टर मैं बननी है तो मैं कुछ ना कुछ इस तरह का काम करा कि सारे वोट मैं मिल जाए। तो उन्होंने ऐसे कि माइनोरिटी को खराब करो तो मेजोरिटी की सिंपैथी अपने नाल ले लो। करना क्यों नहीं चाहती, उन्होंने अपने ही बंदे है। इस एक सीक्रेट भी है, सीक्रेट यह है कि जी इंदिरा गांधी है वह लड़का जोड़ा है राजीव गांधी, उस वेले प्राइम मिनिस्टर वाले पावर थी वो को 3-4 दिन तक प्रणब मुखर्जी हालांकि सीनियर मिनिस्टर होंदा सी पर पावर सारे राजीव गांधी को सी उस वेले। ते उसने आप क्या सी कि जदों वड्डा झाड़ डिगदा हैगा तो धरती हिल जाती है, तो धरती तो उसने आप हिलानी सी, वो चाहता सी कि भाई वो आस पास का माहौल उस तरह का सी, वो चाहता सी कि सबक सिखाया जाए, मेरी माँ को मारिया तो इन्होंने को बदला लिया जाए। तो उसने आप ही सारा इंस्टिगेट किया सी, तो जोड़े HKL भगत या जगदीश टाइटलर ने हो सकता है कि इसने आप ही भेजे हो जाओ करो, तो उन्होंने इनाम मिले ना, फिर उस तो बाद उन्होंने सीटा मिलिया कि तुम MP बन सकते हो। सो अगर उन्होंने सज़ा मिल रही है तो वह सज़ा मिल रही है तो आप ही कहेंगे कि इन्हें तो आप ही सानू भेजा सी, तो आप ही सज़ा दे रहे हैं। तो इस करके वो चीज़ को सीक्रेट रखना चाहते हैं, वो चाहते भी असी इन्हों क्या सी तो हूँ असी इन्हों सज़ा किस तरह दे दईए, साढ़े अपने ही बंदे इको पार्टी है अपना कामन एजेंडा सी, तो असी इन्हों सज़ा नहीं देनी। इस करके ना मात्र वास्ते उन्होंने वाइट पेपर भी तैयार कर लिया गवर्नमेंट वालों जिसे सारा गलत लिखा हुआ, ना मात्र वास्ते उन्होंने कमीशन कई बना लिया और कई चले गए, सज़ा किसी ने भी नहीं दी और ना वो देंगे। पर ही अगला सवाल है उठता है कि जो गवर्नमेंट चेंज हो गई तद क्यों नहीं सज़ा दी गई, जो कांग्रेस गवर्नमेंट नहीं सी उसकी वजह यह है कि जी BJP की गवर्नमेंट सी वाजपेयी की भी सरकार बनी है उन्होंने भी इस करके नहीं कुछ इस बारे किया क्योंकि उन्होंने भी लगता सी कि भाई सानू की मतलब है असी की करना है। बिचों तो गल यह ना हिंदू सिख वाली गल सी ना, क्योंकि उन्होंने कहा कि भाई ये सारे
ਜਿਹੜੇ ਸਿੱਖ ਹੈਗੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਾਲ ਅਗਰ ਮਾਰਿਆ ਹੈਗਾ ਜਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਡਿਸਟਰੋਏ ਕੀਤਾ ਹੈਗਾ, ਤਾਂ ਇਹ ਤਾਂ ਸਾਡਾ ਏਜੰਡਾ ਆਲਰੇਡੀ ਹੈਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਤਾਂ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਵਿੱਚ ਬਿਲੀਵ ਕਰਦੇ ਆ। ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਉਹ ਕਾਮਨ ਏਜੰਡਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਉਹ ਗੌਰਮੈਂਟ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਉਹ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਕਿ ਇੱਕ ਮਾਇਨੋਰਿਟੀ ਨੂੰ ਖੁਸ਼ ਕਰਨ ਦੀ ਕੀ ਲੋੜ ਹੈਗੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਆਪਣੇ ਵੋਟ ਵੀ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਸੋ ਪੋਲੀਟੀਕਲੀ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੂਟ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਕਿ ਬਈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕੀਤਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਜ਼ਾ ਦਿੱਤੀ ਜਾਵੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੂਟ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ।